You had come from Guwahati for treatment to Chennai. Sir, Tell me, what is your problem? my problem is I can't breathing from nose. So I breathing from mouth from last 20 years. हम लोकल में सब डॉक्टर को दिखाया, आसाम में इंक्लूडिंग कलकत्ता, वेस्ट बंगाल, कोई ये ठीक नहीं कर पाया और कोई रिलीफ नहीं दिया। तो हम फिर चेन्नई आया, बड़ा डॉक्टर को दिखाया, वो लोग भी हमको प्रॉब्लम तो सॉल्व नहीं किया, कोई रिलीफ नहीं दिया। फिर हम आया है एम कुमार शरण सर का पास। सर ये प्रॉब्लम को समझा और हमको रिलीफ दिया, और जब भी रिलीफ दिया हम रात हम सोने सका, और फुल अभी मैं ब्रीथिंग ले रहा हूँ। और मैं ईश्वर से, अल्लाह से, गॉड से प्रार्थना कर रहा हूँ, और प्रार्थना अभी करने के लिए मैं स्पेशल जाऊँगा। ये सर का जो स्वास्थ्य है, उसका दिमाग है, खुदा अल्लाह गॉड सही रखे, ताकि गरीब आदमी का और हमारा जैसा पेशेंट का और आम पेशेंट का भला हो, यही मेरा कहना है। So we found a deviated nasal septum. Say this can be corrected by surgery. Okay. Now I am just putting a small device into his nose, which makes him to breathe easily without any problem. How he got relief, you tell me. ये घुसा देने, ये पाइप जब सर लगाया, हम अच्छा से ब्रीथिंग अभी ले सकता है। पहले हम ब्रीथिंग नहीं ले पाता था, अभी मैं ब्रीथिंग ले रहा हूँ। और हमारा जो प्रॉब्लम था शेष का वगैरह वगैरह, तो सब एक ब्रीथिंग से हमारा ठीक हो गया। लास्ट नाइट अच्छा स्लीप भी हमारा हुआ, और ये मुंह जो सूख गया था ये भी अभी बंद हो गया। तो खुदा डॉक्टर कुमारेशन को लंबी उम्र दे, लंबी आयुष दे, और हेल्थ इसका ठीक रहे, और जो भी इसका कोई दुश्मन है उनको नाश हो, लेकिन सर को खुदा अच्छा करे, ये मेरा कहना है। Thank you very much. Thank you very much. Okay.